अगर आप 500 रुपीज से कम बजट में एक ऐसा कीबोर्ड ढूंढ रहे हो जो डेली यूज में रिलायबल हो और सालों चले, तो ये वीडियो स्किप मत करना। आज हम बात कर रहे हैं Zebronics के 20 वायर्ड कीबोर्ड की, जो आता है सिंपल डिजाइन और सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ। इस कीबोर्ड में मिलते हैं 104 फुल साइज कीज, जिसमें अलग से नंबर पैड भी दिया गया है, जो ऑफिस वर्क के लिए काफी यूजफुल है। इसकी कीज यूवी कोटेड है, मतलब लेटर्स जल्दी फेड नहीं होते और लॉन्ग टर्म यूज के लिए ड्यूरेबल रहते हैं। कीबोर्ड में है USB प्लग इन प्ले सपोर्ट। बस लगाइए और तुरंत उसे शुरू कीजिए, किसी ड्राइवर की जरूरत नहीं। ये कीबोर्ड विंडोज, लिनक्स और मैक तीनों के साथ कंपैटिबल है, इसलिए कंपैटिबिलिटी की टेंशन बिल्कुल नहीं। चाहे ऑफिस वर्क हो, ऑनलाइन क्लासेस हो या